दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एंड टुडे आज मैं रिव्यू देने वाला हूँ चीप कीबोर्ड का। अगर किसी भाई लोग कोई भाई लोग चीप कीबोर्ड ख़रीदना चाहते हैं तो ऑनलाइन ख़रीद सकते हैं अमेज़ॉन या ऑफ़लाइन भी ख़रीद सकते हैं। जेब्रॉनिक्स का मैंने ऑनलाइन अमेज़ॉन से बाय किया था ये 6-7 महीने पहले टाइपिंग की स्पीड बढ़ाने के लिए। और इसका एकदम अच्छा चलता है। चीप प्राइस में मैंने लिया था टाइपिंग की स्पीड बढ़ाने के लिए। और जेब्रॉनिक चाइना की कंपनी है। और साथ में मैंने ये एक मेरे पास पहले का पड़ा था एपेक्स का, बट मेरा कंप्यूटर ख़राब हो गया था तो इसकी जो लीड थी ये देख रहे हो, ये कंप्यूटर से कनेक्ट वाली थी, वो वाली नहीं थी, मोबाइल से कनेक्ट वाली। तो मैंने मोबाइल से कनेक्ट करने के लिए ये ख़रीदा था। ये वाला लैपटॉप मैंने ये वाला कीबोर्ड मैंने ख़रीदा जो मोबाइल से कनेक्ट करने के लिए, स्पीड बढ़ाने के लिए, टाइपिंग स्पीड बढ़ाने के लिए। और ये मेरे को पड़ा था जेब्रॉनिक्स का पड़ा था, ये मेरे को 250 रुपये समथिंग का पड़ा था ऑनलाइन अमेज़ॉन से। अगर आपको टाइपिंग स्पीड बढ़ाना है तो आप भी अमेज़ॉन या फ्लिपकार्ट से इसे बाय कर सकते हो। बहुत अच्छे, मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं है किसी बटन में। जैसे बटन बहुत से फंस जाते हैं सस्ते वाले उसमें फंस जाते हैं या टाइट चलते हैं, मगर इनमें ऐसा कुछ भी नहीं है। अच्छा, चीप प्राइस में अच्छा है। जेब्रॉनिक्स कंपनी चाइना की कंपनी है, ये भी चाइना की कंपनी है। हांगकॉन्ग से है, ये हांगकॉन्ग की है मगर अब चाइना के अंदर आ गई है। एपेक्स क्या है, बहुत अच्छा है, ये अच्छी क्वालिटी में है। थोड़ा 500 रुपीज़ के समथिंग है ये। और ये आपको मिल जाएगा 250 और 300 के अराउंड में। इसे ऑफलाइन भी खरीद सकते हो या अमेज़ॉन से भी परचेज़ कर सकते हो या फ्लिपकार्ट से भी परचेज़ कर सकते हो। और बहुत अच्छे हैं दोनों बहुत अच्छे हैं। ये थोड़ा उससे अच्छी क्वालिटी, इससे अच्छी थोड़ी ये क्वालिटी है मगर आपको अगर चीप क्वालिटी में चाहिए तो ये भी बहुत बढ़िया है। ठीक है, ये पैकिंग इस पैकिंग में आया था ये। ठीक है, पैकिंग भी बहुत अच्छी आई थी मेरे को अमेज़ॉन की। और ये तो मैंने ऑफ़लाइन ख़रीदा था। जिनको भी स्पीड बढ़ानी हो टाइपिंग की और ज़्यादा पैसे नहीं खर्चे करना हो तो जेब्रॉनिक्स का आप अमेज़ॉन पे सर्च करोगे तो ये आ ही जाता है। आप कीबोर्ड सर्च करोगे तो ये आ ही जाएगा। जेब्रॉनिक्स का ख़रीद सकते हो, बहुत ही अच्छा है। बस बंदे ये सोचते हैं कि यार ख़रीदूँगा, इसके बटन तो ख़राब नहीं हो जाएंगे, कुछ ख़राब नहीं हो जाएगा। बहुत अच्छे हैं बाबू, ये थोड़ी अच्छी क्वालिटी का है। इससे मैंने काफ़ी अपनी स्पीड बढ़ा ली टाइपिंग की और मोबाइल से कनेक्ट करके। और अब मैं इसका यूज़ नहीं करता काफ़ी टाइम से, तो ये पड़ा रहता है मेरे कबर्ड में। तो आपका बता सकता हूँ, मैंने ये वीडियो इसलिए बनाया कि बहुत सारे बंदे चीप प्राइस में सोचते हैं कि यार अच्छा प्रोडक्ट है कि नहीं है, इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाया। क्योंकि मैंने भी वीडियो देखा था कि यार उस टाइम मेरे पास ज़्यादा पैसे नहीं थे, तो मैंने भी ये चीज़ देखी थी कि यार ख़राब तो नहीं हो जाएंगे, बटन ख़राब तो नहीं आ जाएंगे या अटकते तो नहीं होंगे या कुछ। तो मैं बता सकता हूँ, इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाया।